हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ पोलराइज पिक्चर डेकोर। तो पोलराइज कार्ड प्रिंट जो आते हैं उसको किस तरीके से हम अपने होम डेकोर में यूज़ कर सकते हैं, तो आज इसी का वीडियो है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल ही ना भूलिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। तो मैंने अपने जो सारे मोबाइल के क्लिक से उसको मैंने प्रिंट करवाया हुआ है, कार्ड प्रिंट करवाया हुआ है। वो मैंने एक वेबसाइट के थ्रू करवाया हुआ है, उसका ऐप भी है, पिक्सेल करके ऐप है, वहाँ से करवाया हुआ है। उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। ऑल्सो मैंने अपना जो एक कूपन कोड है वो भी दिया हुआ है, तो उसका यूज़ करोगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो प्लीज़ चेक इट आउट। तो इस तरीके से कार्ड्स मुझे रिसीव हुए हैं। तो ये जो दो है वो पिक्सेल की तरफ से एक्स्ट्रा वो फ्रेंड्स फोटोज़ दिए हुए हैं, और ये मेरे सारे पिक्चर्स हैं। ये टोटल 12 है एंड इसका जो साइज़ है वो 4x6 है, वो अलग अलग साइज़ में भी अवेलेबल है। तो फर्स्ट हम हैंगिंग पिक्चर वॉल डेकोर बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लकड़ी ली है, लकड़ी को मैंने पेंट कर लिया है। लकड़ी के ऊपर मैं यहाँ पर वुलन थ्रेड बांध रही हूँ। इस तरीके की 3 थ्रेड आपको लकड़ी के ऊपर लगानी है। नेक्स्ट फोटो इसको अरेंज करना है। फ़ोटोज़ अरेंज हो जाने के बाद टेप की मदद से उसे फिक्स कर लेना है। सारे पिक्चर्स को टेप की मदद से फिक्स कर लिया है। नीचे की तरफ सी सेल को लगाना है। यहाँ पर मैंने पहले से ही हॉल बना लिए हैं। फिक्स करने के लिए हम थ्रेड की मदद से नोट लगा लेंगे। तो रेडी है हमारा फोटो वॉल हैंगिंग। नेक्स्ट बनाएंगे फोटो फ्रिज मैग्नेट। फ्रिज मैग्नेट बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक मैग्नेट, फोटो कार्ड, कार्डबोर्ड का टुकड़ा, डबल साइडेड टेप एंड फेविबॉन्ड।
रेडी है हमारा फिश मैग्नेट। नेक्स्ट है स्ट्रिंग लाइट फोटो वॉल। And it's done. Next है फोटो हैंगिंग फ्रेम। And it's done. तो आज का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले एक नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।